दोस्तों आज हम आपके लिए लेके आए हैं कि आप कॉमेडी वीडियो के लिए साउंड इफेक्ट कहां से डाउनलोड करें बिल्कुल फ्री, नो कॉपीराइट। क्योंकि आप कॉपीराइट लोगे साउंड तो वो आपकी वीडियोस को स्ट्राइक दे सकते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, अपने क्रोम ब्राउज़र में जाना है। यहाँ पे सर्च करना है यूट्यूब लाइब्रेरी। फर्स्ट नंबर पे जो साइड आएगी उस पर क्लिक कर देना है यहाँ से, और खुल के आ जाएगा नेक्स्ट पेज। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आ गया खुल के यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा साउंड इफेक्ट का, इस पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक, और यहाँ पे बहुत सारे साउंड इफेक्ट आ जाएंगे। जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये बहुत सारे साउंड इफेक्ट हैं, बहुत सारे हैं, जिसपे आप अमित बढ़ाना जैसे वीडियोस बना के या बीवी की भैंस जैसी वीडियो बना के यहाँ से ये साउंड लगा सकते हो। बहुत सारे फॉन्ट हैं दोस्तों। अब इन्हें डाउनलोड कैसे करना है, तो स्क्रॉल करके राइट हैंड साइड पे आना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे एक डाउनलोड का एरो बन के आएगा, इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे ऑटोमेटिकली आपका जो साउंड इफेक्ट है वो डाउनलोड होने लगेगा। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी आपको और समझ गए होंगे कि साउंड इफेक्ट कहाँ से लिए जाते हैं। नो कॉपीराइट, कोई कॉपीराइट नहीं देगा, नहीं आएगा, क्योंकि यूट्यूब लाइब्रेरी में यूट्यूब ने खुद प्रोवाइड कराए हैं। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि मैं इस चैनल पर इस तरह की वीडियो लेके आता रहता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।